Hello students, I am Monica Soral from ME International School, Nayagaon. Today we will be doing the sixth chapter from Beehive, My Childhood Part 2. Now what had happened, see, both the children they were feeling very bad और जैसे ही इनका स्कूल की वैसे छुट्टी हुई तब वो घर गए एंड दे टोल्ड द फुल स्टोरी, पूरा इंसिडेंट उन्होंने अपने पेरेंट्स को दोनों ने बताया कि व्हाट द टीचर डिड विद देम. लक्ष्मणा शास्त्री समन्ड द टीचर एंड इन आवर प्रेजेंस टोल्ड द टीचर दैट ही शुड नॉट स्प्रेड द पॉइजन ऑफ सोशल इनइक्वालिटी एंड कम्युनल इंटॉलरेंस इन द माइंड्स ऑफ इनोसेंट चिल्ड्रन. अब दोनों के पेरेंट्स गए और उन्होंने उस टीचर को समझाया कि आप ये गंदगी हमारे यहाँ नहीं फैलाओ, एटलीस्ट बच्चों में तो नहीं फैलाओ, कि डोंट टेल द डिफरेंस अबाउट द कास्ट एंड ऑल दैट, दीज थिंग्स वी डोंट वांट इन ओवर हियर इन रामेश्वरम. तो उन्होंने उनको बोला कि और ये भोले भाले बच्चों के बीच में आप ये व्हाई यू आर स्प्रेडिंग सच अ डर्टी थिंग, सी हाउ दे यूज्ड टू सिट ओवर हियर एंड सी हियर ही यूज्ड टू सिट विद द ब्राह्मण बॉयज एंड दिस सर ही टोल्ड हिम टू गो एंड सिट बैक at the back, don't sit with the Brahmin boys. This thing he had done. तो उनको फिर डांट पड़ गई उसके लिए. On the whole, the small society of Rameshwaram was very rigid in terms of the segregation of different social groups. However, my science teacher Siva Subramaniam Iyer, though an orthodox Brahmin with a very conservative wife, was something of rebel. He did his best to break social barriers. अब एक जो सर थे जो उनको साइंस पढ़ाते थे वो बिल्कुल डिफरेंट थे. उनकी वाइफ कंजर्वेटिव थी. उनकी वाइफ को नहीं लगता था, वो ऑर्थोडॉक्स थी, वो भी मानती थी कि यार किचन में नहीं आना है, बाहर बैठ के खाना है और ये सब चीज़ें वो मानती थी. बट वो बिल्कुल डिफरेंट थे, उनको ये सारी चीज़ें सर को बिल्कुल पसंद नहीं आती थी. सो नाउ व्हाट हैड हैपेंड, सी ही यूज्ड टू स्पेंड आवर्स विथ मी एंड वुड से कलाम आई वांट यू टू डेवलप सो दैट यू आर ऑन पार विद द हाई एजुकेटेड पीपल इन बिग सिटीज. अब उनको कलाम की जो इंटेलिजेंस थे उससे वो इम्प्रेस थे, तो वो हमेशा उसको बोलते थे, मोटिवेट करते थे कि तुम्हें बड़ी सिटीज़ में जाके सबसे टक्कर लेनी है, तुम्हें इतनी अच्छी पढ़ाई करनी है कि तुमको उनसे मुकाबला करना है. One day he invited me to his home for a meal. His wife was horrified an idea of a Muslim boy being invited to dine in her ritually pure kitchen. She refused to serve. अब देखो उनकी मदर तो थी, वाइफ तो थी ना, उन्होंने अलाउ नहीं करा. वो बोले मुस्लिम बॉय को मैं अपने किचन में नहीं बैठा के खाना खिलाऊंगी. शी सेड नो टू दैट. नाउ Siva Subramaniam Iyer was not perturbed, nor did he get angry with his wife, but instead served me with his own hands. अब उनको ये चीज़ बुरी नहीं लगी because he knew the nature of his wife, so he himself served Abdul Kalam. Now his wife watched us from behind the kitchen door. I wondered whether she had observed any difference in the way I ate rice, drank water or cleaned the floor after the meal. When I was leaving his house, शिव सुब्रमण्यम आयर इन्वाइटेड मी टू जॉइन हिम फॉर द डिनर अगेन. अब उन्होंने जब वो जाने लग गए तो उन्होंने उनको अच्छा लगा, उन्होंने बोला आपको दोबारा हमारे घर आना है फॉर अ डिनर. Now, once you decide to change the system, such problems have to be confronted. Now, when I visited the house next week, अब क्या हुआ देखो, when the wife saw, एक बार आ गए, उन्होंने देखा कि किस तरह से ये मुस्लिम थे, but he didn't look anything like that. उन्होंने जैसे वो लोग करते हैं, जैसे वो खाना खाते हैं, उसी तरह से उन्होंने भी खाना खाया, उसी तरह से उन्होंने वहाँ पर जो फ्लोर वाइप करते हैं वही सब किया. तो his wife didn't find anything different. So next time when he came for the lunch, उनकी वाइफ ने उनको किचन में बिठा के and she herself served the food for him. Then the Second World War was over and India's freedom was imminent. Indians will build their own India, declared Gandhiji. The whole country was filled with an unprecedented optimism. I asked my father for permission to leave Rameswaram and study at the district headquarters in Ramanathapuram. Now Second World War के बाद what happened? Now Indians, गांधी जी ने क्या बोला कि इंडियंस को खुद को अपना बिल्ड करना है, अपने नेशन को बड़ा बनाना है. देन ही रिक्वेस्टेड, ही आस्क्ड फादर फॉर परमिशन, और जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर थे रामानाथापुरम में, वहाँ पर उन्होंने बोला कि मुझे पढ़ाई के लिए जाना है, वहाँ पर मुझे शिफ्ट होना है. सी हाउ द सर्स वाइफ इज नाउ सर्विंग हिम with such a respect. So this is what had happened with Kalam. He told me as if thinking aloud, Abul, I know you have to go away to grow. Does the seagull not fly across the sun alone and without a nest? अब
उनके फादर को देखो पता था कि ये बड़ा हो गया एंड नेचुरली ही हैज़ टू स्टडी फर्दर एंड ही कांट स्टे इन द स्मॉल विलेज वेयर ही कांट डेवलप, सो ही न्यू दैट ही विल गो। तो इन हिज माइंड ही सेड दैट बर्ड्स भी जब अपने आप फ्लाई करना सीख लेती हैं तो वो अपना नेस्ट छोड़ के उड़ जाती हैं, इवन देयर पेरेंट्स आर नॉट फोर्सिंग देम टू स्टे इन द नेस्ट। तो सेम थिंग इवन यू हैव टू गो। तो ये फादर ने ये चीज़ की। ही कोटेड खलील गिब्रन टू माई हेजिटेंट मदर, योर चिल्ड्रन आर नॉट योर चिल्ड्रन, they are the sons and daughters of life's longing for itself. They come through you but not from you. You may give them your love but not your thoughts, for they have their own thoughts. देखो ये चीज़ लास्ट में उनके फादर ने क्या कही, उनकी मदर को समझाया कि देखो ये अपने ही नहीं है, their children are born, they are our children, but they have to face the world, they have to go and they have to help the world to develop. So you can't stop them, you can't stop their qualities and their education what they are getting, you can't just keep them in your house. Thank you.